काश मेरे पास भी चश्मा होता तो मैं भी पढ़ पाती। अरे तुम क्या कर रही हो, सारा दिन पढ़ती हो। अरे मैंने उसको डांट के अच्छा नहीं किया, चलो मैं उसको सरप्राइज देता हूँ। आज मैं उसके लिए अच्छा चश्मा बनाऊंगा। आज मैं उसके लिए ऐसा चश्मा बनाऊंगा कि वो देख के हैचक में पड़ जाएगी कितना मस्त चश्मा बनाया। अरे चलो फाइनली चश्मा तो धीरे धीरे बन रहा है। और मैंने रॉकी को दादी को डांट के अच्छा नहीं किया। चलो रॉकी की दादी के लिए एक अच्छा काम करते हैं। आप अपने प्यार हाथों से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अरे हाँ एक बात तो मैं भूली गई, इस पे कलर करता हूँ। चलो कलर तो हो गया, आप देते हैं सरप्राइज। अरे तुम क्या लाई हो इसमें मेरे लिए? ओह चश्मा, मैं तो बहुत खुश हो गई। चलो अब लगा के देखते हैं कैसा लगता है। ओह ये तो बहुत ही मस्त लग रहा है। उसके लिए आपको बहुत बड़ा थैंक यू।